बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है आपके? ठीक है, खैरियत से हैं? एक नई सुबह के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। ये जनाब जवान जो है वो अपने भैंसों की जो है वो चुवाई कर रहे हैं। सुबह सुबह के मॉर्निंग की जो रूटीन है, तीनों भैंसों का और गाय का दूध होगा इंशाल्लाह। ये देख लें वीडियो डेली की हम अपलोड करते हैं और आपसे यही रिक्वेस्ट करते हैं कि भाई हमारी वीडियोस को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर किया करें। उम्मीद है आप हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह करते रहेंगे। वीडियोस को लाइक ज़रूर किया करें, हो सके तो शेयर और सब्सक्राइब भी किया करें। आपसे बातचीत होती रहती है डेली। जानवर जो है हमारे थोड़ा सा